आज मेरे पास मदर आई, उसने पूछा डॉक्टर साहब क्या मैं अपने बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम में बनाना केला दे सकती हूँ। बनाना सर्दी खांसी जुकाम बुखार में दिया जा सकता है। अगर बच्चे को डायरिया है, दस्त आ रहा है तो जरूर देना चाहिए। बनाना में फाइबर होता है, कैल्शियम, मैग्नीशियम, विटामिन B6 होता है और इट इज वेरी इसेंशियल। लेस देन 0.1% बच्चे होते हैं जो एलर्जिक होते हैं, क्योंकि बनाना में हिस्टामिन नाम का एक केमिकल रिलीज होता है। अगर ओवरराइट बनाना उनको दिया तो शायद खांसी आए, उनको थ्रोट इन्फेक्शन में मदद ना करे या थ्रोट इन्फेक्शन एग्रीवेट हो जाए। लेकिन मोस्ट केसेस में हम बनाना बच्चे को दे सकते हैं। इस मिथ को अपने मन से निकाल दीजिए। इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर भी करिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।